आज मैंने अपने ब्लैकी मुर्गी के अंडों की कैलनिंग की और ये देखकर मैं हैरान ही रह गया। तो भाई लोग आज जैसे ही मैं अपनी छत पर आया तो फौरन ही मैंने अपनी सारी कबूतरों को दाना पानी डाल दिया। फिर उसके बाद मैं अपनी मुर्गी के पास आ गया जिसको मैंने अभी कुछ ही दिनों पहले अंडों पर बिठाया था। इस मुर्गी को मुझे बिठाए हुए अंडों पर 10 दिन से ऊपर हो गया है। तो आज मैं सोच रहा हूँ क्यों ना इसके अंडों की कैलनिंग की जाए और पता लगाया जाए कितने अंडों में बच्चा निकलेगा कितने अंडों में नहीं। तो कैलनिंग करने के लिए सबसे पहले मैंने मुर्गी को दाना पानी खाने के लिए बाहर निकाल दिया और अंडों को भी बाहर निकाल कर मैं कैलनिंग करना स्टार्ट कर दिया। भाई लोग मैंने अपनी मुर्गी के नीचे पूरे 9 अंडे रखे थे और हमारे पूरे 9 के 9 अंडे में बच्चे बने हुए हैं, एक भी अंडा खराब नहीं है।